ये देखो गाइस, आज हमारे पास कितना सारा टॉय है। वाव, वेरी नाइस। ये देखो गाइस, हमारे पास एक एरोप्लेन भी है। वाव, वेरी नाइस। ओके, अब हम इस एरोप्लेन को चलाएंगे। ओ नो नो नो, ये तो एक हेलीकॉप्टर है। ओके, अब हेलीकॉप्टर को चलाते हैं। वाव, वेरी नाइस। ओ, ये क्या हो गया? हेलीकॉप्टर तो पेड़ से टकरा गया। ओ नो नो नो, ये तो हल्क है। और हल्क का घर कितना अच्छा है। वाव, वेरी नाइस। ओके, तो अभी हल्क को यहीं पर पड़ा रहने देते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओ, ये देखो, एलिफेंट। वाव, अरे ये जिराफ यहाँ क्या कर रहा है? ओ, मैंने उसे गिरा दिया। वाव, वेरी नाइस। ओ गाइस, ये देखो, हमारे पास मोटरसाइकिल। ओ नो नो नो, ये तो बुलेट बाइक है। ओके, अब हम इसे चलाते हैं। वाव, वेरी नाइस। हो, इसे क्या हो गया? ये तो चल ही नहीं रहा। ओ नो नो नो, अरे नहीं, ये तो चलने लगा। और ये कहाँ चला गया? अरे वो, उसने तो कैप्टन अमेरिका को गिरा दिया। ओहो, ये देखो, बेबी। ये बेबी क्या करेगा? लगता है बेबी डांस करेगा। ओके, अभी बेबी को उठाते हैं और इसको चालू करते हैं। वाव, ओ नो नो नो, बेबी तो डांस करने लगा। वाव, वेरी नाइस। अरे बेबी, हाथी के पास मत जाओ, हाथी तुम्हें चोट लगा देगा। वाव, ये देखो रिमोट। वाव, वेरी नाइस। ओके, तो अभी देखते हैं हमारे पास क्या है। वाव गाइस, ये देखो, ट्रैक्टर। कितना प्यारा मिनी ट्रैक्टर है। वाव, वेरी नाइस। ओके, इस ट्रैक्टर में तो लिफ्ट भी है। वाव, वेरी नाइस। अरे रुको रुको, अब हम इस ट्रैक्टर को चलाएंगे। पीछे पहले मैं से पीछे करके इसमें चाबी भर देता हूँ। वाव, ये तो चलने लगा। ओ नो नो नो, ट्रेन के पास मत जाओ, ट्रेन पलट जाएगी। ये देखो, हाथी ढोल बजा रहा है। ओ वाह, ये देखो, छोटा हाथी। इसे हमारे यहाँ छोटा हाथी कहते हैं। वाह, वेरी नाइस। ओके, तो अभी देखते हैं हमारे पास और क्या है। ओ, ये देखो, मॉन्स्टर कार। वाह, वेरी नाइस। ओके, अभी मॉन्स्टर कार को चलाते हैं। ये देखो गाइस, हमारा मॉन्स्टर कार चलने लगा। अरे नहीं नहीं, हाथी को मत मारो, वो तो बेचारा बहुत सीधा है। अरे नहीं, ये तुम क्या कर रहे हो? इधर उधर तोड़फोड़ मत करो। ओ नो नो नो, हमारी ब्लॉक ट्रेन के पास मत जाना, वो तो बहुत महंगी है, टूट जाएगी। अरे रुक जाओ। ओके गाइस, ये देखो, डायनासोर स्पाइडरमैन यहाँ क्या कर रहा है? इसके पास तो मेट्रो भी पलटी पड़ी है। ओ, ये तो चलने लगा। ये देखो गाइस, डंपर, कितना बड़ा डंपर है। वाह, वेरी नाइस। ओके गाइस, अभी हम इस बेबी को डंपर में लोड करते हैं। अरे अभी तो ट्रेन भी रह गया, हमें बेबी को नीचे उतारना पड़ेगा और फिर उसके बाद ओके, अभी हम लोग ट्रेन को रख देते हैं। वाह, ट्रेन तो इसके अंदर चला गया। वाह, वेरी नाइस। ओके, अभी डंपर को हम लोग लेकर चलते हैं। ओह, वो देखो गाइस, बेबी स्कूटी चला रहा है। वाह, ये देखो कितना सारा टॉय। ये तो डंपर को जाने ही नहीं दे रहा। वाह, वेरी नाइस। ओके, अभी डंपर को यहीं पर खाली कर देते हैं। अरे नहीं, बेबी तो गिर गया, बेबी को चोट लग जाएगी। ओह, ये देखो गाइस, छोटा हाथी। वाह, कितना प्यारा हाथी है। लगता है ये हाथी स्टंट करेगा। ओ नो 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 गाइस, ये तो डांस कर रहा है। वाह, वेरी नाइस। अरे छुटकू हाथी, ये तुम क्या कर रहे हो? इधर उधर तोड़फोड़ मत करो। अरे अरे रुक जाओ अब। ओके गाइस, अब मैं इस हाथी को रोक देता हूँ, वरना ये तो चारों तरफ तोड़ फोड़ मचा देगा गाइस। ओह नो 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 नो, ये तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। अरे ये देखो, कितनी प्यारी कैट है। वाह, वेरी नाइस। ओके, हाथी को बंद करते हैं। ये देखो गाइस, कितना बड़ा डंपर। वाह, वेरी नाइस। तो फिर अभी हम लोग डंपर को चलाते हैं। ओह वाह, ये तो चलने लगा। ये अरे, ये क्या हो गया? तो गाइस, अभी हम लोग डंपर को ट्रेन के पास ले जाते हैं। ये देखो गाइस, रैबिट। अरे नहीं नहीं डंपर, ये तुम क्या कर रहे हो? रैबिट को क्यों गिरा दिया? वाह, वेरी नाइस। ओह वाह, ये देखो, क्यूटी कैट। वाह, ओ नो नो नो, ये तो स्टंट कर रही है। वाह, वेरी नाइस। ओह, ये देखो, कितना प्यारा तरीके से अपना सर हिला रही है। वाह, वेरी नाइस। ओके, तो अभी इस कैट को बंद करते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओह वाह, ये देखो, एम्बुलेंस। वाह, वेरी नाइस। ओके, तो अभी एम्बुलेंस को चलाते हैं। वाह, वेरी नाइस। ये देखो, एम्बुलेंस कितना स्पीड से जाकर रेलवे ट्रैक से टकरा गया।
वाओ वेरी नाइस। ये देखो दमकल, वाओ रेड कलर की दमकल, वेरी नाइस। अरे नहीं, दमकल ने तो जेसीबी को टक्कर मार दी। ओके, अब देखते हैं हमारे पास क्या है। ओ ये देखो डोलू, कितना प्यारा डोलू है। वाह ये तो गिरने का नाम ही नहीं लेता है। हो ये देखो गियर ट्रेन, वाह अभी देखो ये स्टंट करेगा। ओके पहले इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। वाह ये देखो स्टंट करने लगा। वाह वेरी नाइस। इसका तो इंजन भी ऊपर नीचे हो रहा है। वाह वेरी नाइस। गाइस जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब करो। ओके ये सारे खिलौने आपको मिल जाएंगे, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो।